राम जी भाई लोगों, तो थारा भाई खराब मौसम में बज रहा है। ये देखो बर्फ के लपेटे रोड पर रखियो दिखा या बर्फ रोड पर लपेटती सुधरते बर्फ, तूफान आ रहा है बर्फ का। और शाबाश भाई, 6 घंटे का रास्ता बंद हो रहा था पीछे, ये खोल लिया है। स्टिक रोड का एडवाइस दे दिया, रोड को बर्फ हो सकती है। कहानी बड़ी खतरनाक हो रही है अरे भाई गला, चारों तरफ बर्फ पड़ी है। दुकान आ रहा है बर्फ का, बर्फ के पड़ी है। Oh, शाबाश, there we go. बर्फ अपना पूरा प्रभाव दिखा रही है। दूसरा रोड बंद कर रखा है ऊपर ने, बर्फ ज़्यादा पड़ रही है और हवा भी ज़्यादा तेज़ है, बिल्कुल बंद कर रखा है वो रोड परला। बर्फ जम लिया हुआ है, सावधानी से चलो बड़े बड़े। अच्छा तूफान, हाँ कुछ दिखने वाला तूफान। सामना करके चलना पड़ा है। देख लो इंडिया में बर्फ पड़ा है तो तूफान आ रहे हैं बर्फ के, रोड खोल रखे हैं। एवरीथिंग इज जैम, सब कुछ जाम हो गया है। चेतावनी जारी कर रखी है कि बच कर चलो या दूर चलो। इसे कहते हैं तूफान। तब हम तनु गए हैं सारे जितने भी भाई अमेरिका में ड्राइवर हैं, ट्रक ड्राइवर हैं, इस रूट ने अवॉइड करियो। I-80 है यो, वेस्ट ईस्ट दोनों का ना धुआं उठ रहा है। अपना और कितने का देखो आना जाना और ये बताइयो अपना तनु आना पड़ गया, कोई बात ना, आप अवॉइड करियो जी। एडवाइस है, बाकी नो मोस्ट बढ़िया बढ़िया। ओके जी, देख लो तो काम थोड़ा सा और दिखा दूँ। चारों तरफ तूफान ही तूफान, बहुत बड़ा
जो नज़र दौड़ाओगे बर्फ ही बर्फ। इसे कहना है तूफान। तुमने कि देखो भाई, इसी ने कहा है वॉच सी